इसमें हम लोग वॉल्यूम कंट्रोल पे क्लिक करते हैं। देन इसके बाद में साइड में एक एक्सेप्ट की बटन होती है, उसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। इसके आप जो इसके आप जो बॉटम में देख रहे होंगे, बॉटम में सारी ये सेटिंग्स होती है। इसमें FiO2 होता है, रेट होता है, पीक होती है, टाइटल वॉल्यूम होता है। ये सारी चीजें हमें सेट करनी होती है पेशेंट के हिसाब से। तो वारंटी के मोड्स की बात करते हैं तो पहला मोड आता है इसमें वॉल्यूम AC मोड, मतलब वॉल्यूम कंट्रोल मोड होता है। इसमें हमें वॉल्यूम सेट करना होता है। वॉल्यूम हम लोग सेट करेंगे 6 to 8 kg पर बॉडी वेट के हिसाब से। ये जो भी रिजल्ट आएगा उतना हम टाइटल वॉल्यूम सेट कर देंगे। सेकंड मोड आता है इसमें प्रेशर AC मोड, मतलब प्रेशर असिस्ट कंट्रोल मोड। इसमें जो पेशेंट होता है कंप्लीटली हम प्रेशर सेट करते हैं और पेशेंट पूरी तरह वेंटिलेटर पे डिपेंडेंट। मोड आता है SIMV मोड, SIMV वॉल्यूम कंट्रोल मोड। SIMV मोड में हमने जो वॉल्यूम सेट किया है, सपोज हमने 500 ml वॉल्यूम सेट किया